बंधुगण थंडा काश हेबा एक साधारण कथा अटे किंतु बदलुवा ऋतु में सुखिला काश आपण समस्या हो पारे। पिलाठू बुढ़ा समस्त को काश भली समस्या भोगवाक पड़ी थाए। सुखिला काश साधारणतः राति रे अधिक होता है, फल ठीक भाव में निद आसी न थाए। काश आपण इम्यूनिटी को दुर्बल कर दिए, से काश हेले सर्वप्रथमे घरोई उपचार प्रयोग करा जाय थाए। एमिति अनेक प्रकार आयुर्वेदिक उपचार अच्छी जहाँ सुखिला काश भली समस्या को मूलरू शेष करिथाए एवं आपन को बहुत आराम मिलता है। तेबे आसंतु जानिबा काश भली समस्या को ठीक करिया पई किछि प्राकृतिक घरोई उपचार विषय रे। यह छोट बड़ समस्त को पई लाभदायक अटे, किंतु ता पूर्व मु आपन माने कहि जदि आपन माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करना आते तबे तलथिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक करि हम चैनल को सब्सक्राइब कर नियंतु एवं पाखथे नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाती क्लिक करंतु। एहा द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करबु ता नोटिफिकेशन आपन माने प्रथम पाई परिबे एवं आम चैनल माध्यम बहु किसी शिक्षणीय जिनस आपण माने शिखिबा को पाइबे। प्रथमे जानिबा छोट पिलांकु काश हेले कोन करिवे। ठंडा कारणरू छोट पिलांकु काश होई पारे। एसिड रिफ्लक्स हेबा कारणरू मध्य सेमानकु काश होई पारे। छोट पिलांकु आस्थमा कारणरू मध्य काश होई पारे। साइनस एलर्जी कारणरू मध्य छोट पिलांकु काश होई पारे। एहा फूड एलर्जी कारणरू मध्य होई पारे। माटी धूली गला एवं फुसफुस रे इन्फेक्शन किंबा ब्रोंकाइटिस भली स्वास्थ्य समस्या कारणरू मध्य काश होई पारे। जदि राति रे छोट पिलांकु अधिक काश हेउची तेबे किछि घरोई उपचार आपणाई पारिबे। प्रथमतः तुलसी पत्र एवं महू। तुलसी इम्यूनिटी को बढ़ाई थाए एवं समस्त प्रकार संक्रमण रक्षा करि थाए। तुलसी पत्र रे कफ निवारक गुण मिलता है, जहाँ म्यूकस को पतला करी छाती रे कफ जमा हेबा को दिए नाही। यह काश उत्पन्न करुवा शिर उपरे मध्य काम करिथाए। सेमिति महू रे मौजूद एंटीबैक्टीरियल एवं एंटीवायरल गुण इन्फेक्शन को दूर करी गला को आराम पहुंचाई थाए। आपण तुलसी पत्र रस रे महू मिसेई 1 वर्षर ऊपर छोट पिलांकु देई परिबे। एथिरे काशरो बहुत आराम मिलता है। किछि केस रे राति रे छोट पिलांकु एथिपई काश होइथाय कारण म्यूकस नाक पछ दे गला रे पहुंची जाए, सेथिपई राति रे बारंबार काश होइथाय। काश हेले पिलांको मुंड तले तकिया रखि दियंतु एवं पिलांको मुंड को ऊपर को करी रखंतु। एहा फଳରେ म्यूकस तळକୁ खसिबो एवं राति रे काश कम हेबो। एहा छडा सोरिष तेल मालिश एमिति परिस्थिति रे बहुत भलो काम करिथाय। गोटे ताटिया रे अल्प सोरिष तेल नियंतु एवं सेथिरे अल्प रसुण को काटी पकई दियंतु। तापरे आपण ताहाकू गैस रे बसई अल्प गरम करि दियंतु। तेल ठंडा हेबा परे पिलार गला छाती पिठी हाथ एवं पादरे भल भाव मालिश करंतु। सोरिष तेल शरीर को गरम रखि थाए एवं रसुण रु एंटी माइक्रोबियल गुण मिलता है, जहाँ संक्रमण को दूर करि थाए। एबे जानिबा बड़ लोकों को काश को ठीक करिया पई किछि घरोई उपचार विषय रे। सेथिपई आपन को आवश्यक महू अदा एवं जष्टी मधु एही समस्त जिनिस रे हिलिंग प्रॉपर्टी थिबा कारणरू एहा आपन को काश को ठीक करिबा सहित आपन को इम्यूनिटी को बूस्ट करिबारे मध्ये सहाय्य करिथाए। अदारे मौजूद फ्लेगम एंटी माइक्रोबियल गुण रे भरपूर अटे। अदारे डेमुलेशन गुण थिबा कारणरू एहा गला को आराम पहुंचाई थाए। एहा छडा जष्टी मधु काश को ठीक करिया पई बहुत सहाय्य करिथाए। सुखिला काश को ठीक करिया पई आपण 1 चामच महू रे अल्प अदा रस मिसांतु एवं ताहार सेवन करंतु। एहा परे आपनक पाटी रे छोट खंड जष्टी मधु रखंतु एवं ताहार रस को ढोकंतु। एमिति करिबा द्वारा आपनक गला सुखिबो नाही। जष्टी मधु सुखिला गला एवं गला कर्कशर आराम प्रदान करिथाए। एहा छडा 2 चामच महू को आधा ग्लास उषुम पानी रे मिसेई सेवन करंतु। प्रतिदिन एहार सेवन करिबा द्वारा आपनक सुखिला काशरु बहुत आराम मिलिथाए। एहा छडा अल्प अदा नियंतु एवं ताहाको अल्प छेची दियंतु एवं सेथिरे चिमुटाए लुण मिसांतु। एबे एही अदा को कଳରେ जाकी धरंतु एवं ताहार रस को धीरे धीरे भीतर को ढोकंतु। 5 मिनिट एहाको पाटी रे रखंतु, तापरे एहाको काढी दियंतु। देखिबे एथरु आपनकु बहुत आराम मिलिबो। एहा छडा काश भली समस्या को ठीक करिया पई आगरो हम चैनल रे अनेक प्रकार वीडियो अपलोड होई रहिछि। वीडियो तळ डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे लिंक देई रखिछि, आपण चाहिले से वीडियो गुडी को देखि परिबे। तेबे बंधुगण एही छोट छोट जबरदस्त घरोई उपचार को आपणाई पिलाठू बुढ़ा समस्त काश भली समस्या ठीक होई परिबो। आपण एहार प्रयोग करी देखंतु, देखिबे आपनकु एथरु बहुत आराम मिलिबो। तेबे आशा करछि आजिर एही सुंदर वीडियोटी आपनकु निहाती भल लागिथिबो। जदि आजिर एही वीडियोटी आपनकु टिके भल लागते तेबे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार वीडियो देखा पई आम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तेबे बंधुगण आज पई एतिकी पुणी देखा हबो नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।